ସେହି ବଜାରରେ ଦୁଇଟି ମୋବାଇଲ ସପ୍ ଥିଲା, ଯେଉଁଠି ଗୋଟିଏରେ ବିନୋଦ ଏବଂ ଅନ୍ୟଟିରେ ଅମର କାମ କରୁଥିଲେ। ଅମର ସଚ୍ଚୋଟ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ବିନୋଦ ଲୋଭୀ ଏବଂ କ୍ରୋଧୀ ଥିଲା। ଅମରର ଦୋକାନ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ଅଭ୍ୟାସ ପାଇଁ ବହୁତ ଭଲ ଚାଲୁଥିଲା, କିନ୍ତୁ ବିନୋଦ କାହାକୁ ବି ସାହାଯ୍ୟ କରୁନଥିଲା ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଝଗଡ଼ା କରୁଥିଲା, ତେଣୁ ତାର ଗ୍ରାହକ କମ୍ ଥିଲେ। ଦିନକର କଥା, ମୋବାଇଲ ସପ୍ ତ ମୋର ମଧ୍ୟ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଅମରର ଦୋକାନରେ ଭିଡ଼ ଲାଗି ରହିଛି, ମୋ ପାଖରେ କମ୍ ଗ୍ରାହକ ଅଛନ୍ତି। ମୋତେ କିଛି ନା କିଛି କରିବାକୁ ହେବ, ୟାର ଦୋକାନ ବନ୍ଦ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଯଦି ତାର ଧନ୍ଦା ଏମିତି ହିଁ ଚାଲିଥିବ, ତେବେ ମୋ ଦୋକାନ ତ ବନ୍ଦ ହିଁ ହୋଇଯିବ। ବିନୋଦ ଅମରର ଦୋକାନ ବନ୍ଦ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଚିନ୍ତା କରୁଥିଲା ଆଉ କିଛି ଗୁଣ୍ଡାଙ୍କ ସହିତ କଥା ହଉଥିଲା। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଯାଅ ଆଉ ଅମରର ଦୋକାନକୁ ଜଳାଇ ପାଉଁଶ କରିଦିଅ, ଗୋଟିଏ ବି ମୋବାଇଲ ଯେମିତି ବଞ୍ଚିବନି। ଆଚ୍ଛା ରୁହ, ଗୋଟିଏ କାମ କର, ସବୁ ମୋବାଇଲ ଚୋରାଇ ମୋତେ ଏଇଠି ଦେଇଦିଅ ଆଉ ତା ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲଗାଇ ଦିଅ। ଗୁଣ୍ଡାମାନେ ବିନୋଦର କଥା ମାନି ଅମରର ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ଚାଲି ଯାଆନ୍ତି। ସେମାନେ ସୁଯୋଗ ପାଇଁ ମୋବାଇଲ ଚୋରାଇ ଦିଅନ୍ତି ଆଉ ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲଗାଇ ଦିଅନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ସେତେବେଳେ ଗୋଟିଏ ଲୋକ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ଯାଏ ଏବଂ ଅମରକୁ କୁହେ, ଅମର ଅମର, ତୁମ ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲାଗିଯାଇଛି, ଶୀଘ୍ର ଚାଲ ଶୀଘ୍ର ଚାଲ। ଇଏ କଣ କହୁଛ, ଏମିତି କେମିତି ହୋଇପାରିବ, ନିଆଁ କେମିତି ଲାଗିଲା ମୋ ଦୋକାନରେ? ଜାଣିନି କେମିତି ତୁମ ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲାଗିଗଲା, ମୁଁ ସେପଟେ ଯାଉଥିଲି ତେବେ ମୁଁ ତୁମ ଦୋକାନରେ ନିଆଁ ଲାଗିଥିବାର ଦେଖିପାରିଲି ଆଉ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ତୁମକୁ କହିବା ପାଇଁ ଆସିଗଲି। ଅମର ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ଦୋକାନକୁ ଯାଏ ଆଉ ସେଇଠିକୁ ଯାଇ ଦେଖେ ଯେ ଦୋକାନ ସତରେ ଜଳୁଥାଏ, ଦୋକାନରୁ ଧୂଆଁ ବାହାରୁଥାଏ ଆଉ ଏହା ଦେଖି ସେ କାନ୍ଦିବାକୁ ଲାଗେ। ଆରେ ସବୁ ସରିଗଲା, ବରବାଦ ହେଇଗଲା, ମୋର ପୁରା ଦୋକାନ ଜଳି ପାଉଁଶ ହେଇଗଲା, ମୋର ସାରା ଜୀବନର ଧନ ସବୁ ଜଳିଗଲା, ଏବେ ତ ମୋ ଅବସ୍ଥା ଖରାପ ହେଇଗଲା, ମୁଁ ଏବେ କ'ଣ କରିବି, ମୋ ପାଖରେ ତ ଏମିତି ଖାଇବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ପଇସା ନାହିଁ। ସେ ମୁଣ୍ଡରେ ହାତ ଦେଇ ସେଇଠି ରାସ୍ତାରେ ବସିଯାଏ। କିଛି ସମୟ ପରେ ଯେତେବେଳେ ତାକୁ ଚେତା ଆସେ, ସେ ଛିଡ଼ା ହୋଇ ନିଜ ଘରକୁ ଚାଲିଯାଏ। ସେ ଦୁଃଖୀ ମନରେ ଭାବି ଯାଉଥାଏ ଯେ ସେ ଏବେ କ'ଣ କରିବ। ସେତେବେଳେ ତାକୁ ଜଣେ ବୁଢ଼ୀ ଡାକ ଦିଏ, ପୁଅ ରୁହ ପୁଅ, ରହିଯା ଅମର, ତୁ ବହୁ ଧାର୍ମିକ ମଣିଷ ଅଟୁ, ତୁ ସବୁବେଳେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛୁ। ମା, ଏସବୁ କହିବା କଥା, ମୁଁ ନିଜେ ହିଁ ଭାଙ୍ଗି ପଡ଼ିଛି, ତେବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି ସାହାଯ୍ୟ କରିବି? ପୁଅ ମତେ ବି ସାହାଯ୍ୟ କରିଦେ ନା, ମୋ ପୁଅ ମୋ ଉପରେ ରାଗି ନିଜ ସ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ପୁଅକୁ ନେଇ ଚାଲି ଯାଇଛି, ମୋର ତା ସହିତ ଗୋଟିଏ ଥର କଥା ହେବା ପାଇଁ ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ହଉଛି। ହେଲେ ମା, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବି, ମୋ ପାଖରେ ତ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ବି ବଞ୍ଚି ନାହିଁ, ସବୁ କିଛି ଜଳି ପାଉଁଶ ହେଇଗଲା। ପୁଅ ତୋ ପାଖରେ ଫୋନ ଅଛି ନା, ଏଇ ନମ୍ବରଟି ଲଗେଇ ଦେ ଟିକେ, ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଥର ମୋ ପୁଅ ଏବଂ ନାତି ସହିତ କଥା ହୋଇଯାଏ, ମୋ ମନ ଭଲ ଲାଗୁନାହିଁ, ଜଣା ନାହିଁ ସେମାନେ କିପରି ଅବସ୍ଥାରେ ଥିବେ। ଠିକ ଅଛି ମା, ମୁଁ ଏବେ ହିଁ ଫୋନ ଲଗାଉଛି, ମୋତେ ନମ୍ବର ଦିଅନ୍ତୁ। ଅମର ଫୋନ ଲଗେଇ ଦିଏ ଏବଂ ବୁଢ଼ୀ ସେଇ ଫୋନରେ ନିଜ ପୁଅ ସହିତ କଥା ହୋଇ ସବୁ ରାଗ ରୁଷା ଠିକ କରିଦିଏ ଏବଂ ବୁଢ଼ୀର ପୁଅ ନିଜ ପରିବାର ସହିତ ଫେରି ଆସିବା ପାଇଁ ମାନିଯାଏ। ଅମର ପୁଅ, ତୁ ମୋତେ ମୋ ପୁଅ ସହିତ କଥା କରାଇ ମୋ ଉପରେ ବହୁତ ବଡ଼ ଉପକାର କଲୁ, ଏବେ ସବୁ ମୋ ପାଖରେ ରହିବା ପାଇଁ ଆସୁଛନ୍ତି, ମୋ ଖୁସିର ଠିକଣା ନାହିଁ, ଆଜି ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି ପୁଅ। ଏହା ତ ବହୁତ ଭଲ କଥା ମା, କିନ୍ତୁ ପୁଅ ତୁ ଏତେ ଦୁଃଖୀ କାହିଁକି ଲାଗୁଛୁ, କ'ଣ ହେଲା, ତତେ ଏତେ ଦୁଃଖୀ ଆଗରୁ କେବେ ବି ଦେଖିନି। ଅମର ନିଜର ସବୁ ଦୁଃଖର କାହାଣୀ ସେଇ ବୁଢ଼ୀକୁ କହିଦିଏ। ପୁଅ ମୁଁ ତତେ କିଛି ସାହାଯ୍ୟ ତ କରିପାରିବିନି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ମୋ ନାତି ପାଇଁ ଏଇ ଖେଳଣା ନେଇ ଆସିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ମୋ ନାତି ବିଦେଶରୁ ଆସୁଛି, ସେ ଏଇ ଖେଳଣା କାହିଁକି ଖେଳିବ? ଖେଳଣା କେମିତି ଖେଳଣା? ପୁଅ ଏହି ଖେଳଣା ଏକ ମେସିନ୍ ଅଟେ, ଏଥିରେ ମାଟି ଢାଳିବା ପରେ ଏହି ମେସିନ୍ ମୋବାଇଲ ତିଆରି କରିଦିଏ, ଏଥିରେ ମାଟି ପକାଇବ ତେବେ ଇଏ ମୋବାଇଲ ତିଆରି କରିଦେବ, ଏଇଟା ମୋର କୌଣସି କାମର ନୁହେଁ, ତୁ ଏହାକୁ ରଖିଦେ। ଅମର ତାକୁ ନେଇ ଆସେ। ଅମର ଏମିତି ଦୁଃଖରେ ବସି ନିଜ ଦୋକାନ କଥା ଭାବୁଥାଏ ଆଉ ଭାବି ଭାବି ସେଇ ଖେଳଣାରେ ଖେଳିବାକୁ ଲାଗେ ଆଉ ଦେଖୁ ଦେଖୁ ସେଥିରୁ ମାଟିର ଖେଳଣା ମେସିନ୍ ଅସଲି ମୋବାଇଲ ବାହାର କରିବା ଆରମ୍ଭ କରିଦିଏ। ଆରେ ମୁଁ ତ ମାଟି ପକେଇଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଏଥିରେ ମାଟିର ମୋବାଇଲ ତିଆରି ନ ହୋଇ ଅସଲି ମୋବାଇଲ କେମିତି ଆସୁଛି, ବୋଧେ ଏହା କୌଣସି ଜାଦୁର ମୋବାଇଲ ମେସିନ୍।
से जादूर खेलना वाला मशीन को नहीं दौड़ी दौड़ी बुढ़ी पाख को जाए। माँ यही मशीन तो जादूर इतने माटी पकड़ा मोबाइल आपे आपे बाहर को आसुची केमी हो मत कि भी बुझा पड़ूनी पुआ मु ते मशीन एमती हिंदी जदि ए मोबाइल बाहर तेबे यह तो भाग्यर कथा यह भगवान को इच्छा भाभी निज भविष्य पाई व्यवहार करे एवं समस्त साहय करे। अमर से मशीन साहब मोबाइल दुकान खोलीए आते बड़े आवश्यकता हुए से जादूर मशीन रे मोबाइल तैयारी कर दिए। अमर से जादूर मशीन मोबाइल रु से समस्त साहय कर आज तुम्हें निज व्यवहार और सामर्थ्य पुणी थे निजर नुआ दुकान खोली छ तुमको बहुत बहुत अभिनंदन। मोबाइल शॉप तो बहुत अच्छी किंतु जहाँ तुम मोबाइल शॉप रे अच्छी था आउ केउठी नहीं भाई यह सब तुम आशीर्वाद परिणाम तेणु मु आज द्वितीय थर मोबाइल शॉप खोलिली नहल तो मो दुकान जली पाउंस हो जाइथिला आउ मु आशा ही छाड़ दीथिली। भल लोक साहय करवा भगवान केबे छाड़ती से सब बेले भल लोक साहय कर तुम सब बेले भल लोक साहय कर भगवान तुमको साहय कर ठीक हो भाई भगवान यही भाई मत को साहय करने योग्य रखि था आ मुझे एम समस्त साहय करी से समस्त साहय करूए आई मोबाइल रु जहाँ पैसा आसुए से वृद्धाश्रम स्कूल हॉस्पिटल खोलुला जो गरीबों को साहय करमर निजर साहय करने गुण जो समस्त प्रशंसन हो जाता आते बहुत सम्मान दे। हाथी बजार रे दुईटी मोबाइल शॉप थिला जेउठी गोटिए रे विनोद एवं अन्यटी रे अमर काम करथिले। अमर सचोट थिला किंतु विनोद लोभी एवं क्रोधी थिला। अमर दुकान समस्त को साहय करबा अभ्यास पई बहुत भल चालुथिला किंतु विनोद काहा को भी साहय करनथिला आउ समस्त सहित झगड़ा करथिला तेनु तार ग्राहक कम थिले। दिनकर कथा मोबाइल शॉप तो मोर मध्य अछि किंतु अमर दुकान रे भिड़ लगी रही मो पाखरे कम ग्राहक अच्छा मत कि ना कि करवाको यार दुकान बंद करने को पड़ो जदि तार धंदा एमती ही चल तेज मो दुकान तो बंद ही। विनोद अमर दुकान बंद करने कि चिंता करूला आई गुंडा सहित कथ हो तुम्हें समस्ते जाओ आमर दुकान को जलाई पाउंस कर दि गोटे भी मोबाइल जमी बचे अच्छा रुह गोटे काम कर सब मोबाइल चोराई मते एठी दे दियो आउ ता दुकान रे निया लगाई दियो। गुंडा माने विनोद रो कथा मानी अमर दुकान रे निया लगाइबा पई चली जांती से माने सुजोग पई मोबाइल चोराई दियंती आउ दुकान रे निया लगाई दियंती किंतु सेते बेले गोटिए लोक दौड़ी दौड़ी जाए एवं अमर को कहे अमर अमर तुम दुकान रे निया लागी जाई छी शीघ्र चलो ये कोन कहउछ एमिति केमिति होई पारिबो निया केमिति लागिला मो दुकान रे जानी नी केमिति तुम दुकान रे निया लागिला मु सेपटे जाउथिली तेबे मु तुम दुकान रे निया लागिथिबार देखि पारिली आउ दौड़ी दौड़ी तुमको कहिबा पई आसी गली। अमर दौड़ी दौड़ी दुकान को जाए आउ सेठी को जाई देखे जे दुकान सतरे जळुथाए दुकान रु धुआं बाहरुथाए आउ एहा देखि से कांदिबा को लागे अरे सब सरी गला बर्बाद हे गला मोर पूरा दुकान जली पाउंस हो गला मोर सारा जीवन रो धन सब जली गला एबे तो मो अवस्था खराब हो गला मु एबे कोन करबी मो पाखरे तो एबे नीति खाइबे पई मध्य पैसा नहीं। से मुंडरे हाथ दे सेठी रास्ता रे बसी जाए किछि समय परे जेते बेले ताको चेता आसे से छिड़ा होई निज घर को चली जाए से दुखी मन रे भाभी जाउ थाए जे से एबे कोन करबो सेते बेले ताको जने बूढ़ी डाक दिए पुआ रुहा पुआ रही जा अमर तु बहुत धार्मिक मनीष अटु तु सब बेले समस्त को साहय करछु। मां ए सब कहिबा कथा मु निजे ही भांगी पड़ी तबे मु आपन को केमिति साहय करबी पुआ मते भी साहय करि देना मो पुओ मो ऊपर रागी निज स्त्री एवं पुओ को नै चली जाई छी मोर ता सहित गोटिए थर कथा हेबा पाई बहुत इच्छा होछि हेले मां मु आपनको केमिति साहय करि परबी मो पाखरे त साहय करबा पई किछि भी बंची नाही सबो किछि जळी पाउंस हे गला पुआ तो पाखरे फोन अछि ना एही नंबर टी लगे दे टिके
मु गोटिए थर मो पुओ एवं नाती सहित कथा हो जाए मो मन भल लगुना जना ना से माने किपरी अवस्था थे ठीक अच्छे माँ मुझे फोन लगे मत नंबर दिं अमर फोन लगे दिए एवं बुढ़ी से फोन रे निज पुओ सहित कथा होई सब राग रुषा ठीक कर दिए एवं बुढ़ीर पुओ निज परिवार सहित फेरी आसीबा पाई मानि जाए अमर पुओ तू मते मो पुओ सहित कथा कराई मो उपरे बहुत बड़ उपकार कलु एबे सब मो पाखरे रहिबा पाई आसुचंदी मो खुशी रा ठिकाना नाही आज मु बहुत खुशी पुओ ए तो बहुत भल कथा मा किंतु पुओ तू एते दुखी काई कि लागुछु कोन हैला तते एते दुखी आगरु केबे भी देखिनी अमर निजर सब दुखर कहानी से बुढ़ी को कह दिए पुओ मु तते किछि सहाय्य त करि पारिबिनी किंतु मु मो नाती पई एई खेलणा नै आसीथिली किंतु मो नाती विदेशरु आसुछि से एई खेलणा काहे कि खेलिबो खेलणा केमेति खेलणा पुओ एही खेलणा एक मशीन अटे एथिरे माटी ढालिबा परे एही मशीन मोबाइल तयारी कर दिए एथिरे माटी पकाइबो तेबे ये मोबाइल तयारी कर देबो एईटा मोर कोनोसी कामर नुहे तू एहाकु रखि दे अमर ताकु नै आसे अमर एमिति दुखरे बसी निज दोकान कथा भाबुथाए आउ भाबी भाबी सेई खेलणा रे खेलिबाकु लागे आउ देखु देखु सेथिरु माटीर खेलणा मशीन असली मोबाइल बाहर करबा आरंभ कर दिए अरे मु तो माटी पकेथिली किंतु एतिरे माटीर मोबाइल तयार न होई असली मोबाइल केबिति आसुछि बोधे हा कोनसी जादूर मोबाइल मशीन से जादूर खेलणा वाला मशीन गु नै दौड़ी दौड़ी बुढ़ी पाखो को जाए मा एई मशीन तो जादूर एतिरे माटी पकाइला परे मोबाइल आपे आपे बाहर को आसुछि एमेति केबिति हेउछि मा मते किछि भी बुझा पडुनी पुआ मु त तते एई मशीन एमेति ही देई देथिली जदि एथिरु मोबाइल बाहरुची तेबे एहा तो भाग्यर कथा एहा को भगवान को इच्छा भाबी निज भविष्यत पई व्यवहार करे एवं समस्तनकु सहाय्य करे अमर सेई मशीन साजरे पूर्णि थरे मोबाइल रो दुकान खोली निए आउ जेते बेले ताकु आवश्यकता हुए सेते बेले सेई जादूर मशीन रे मोबाइल तयारी कर दिए अमर सेई जादूर मशीन मोबाइल रु से समस्तनकु सहाय्य करथाए आज तुम्हें निज व्यवहार और सामर्थ्य पुणी थे निजर नुआ दुकान खोली तुमको बहुत बहुत अभिनंदन मोबाइल शॉप तो बहुत अच्छी किंतु जहाँ तुम मोबाइल शॉप रे अच्छी ता आउ केउठी नहीं भाई यह सब तुम आशीर्वाद परिणाम तेणु मु आज द्वितीय थर मोबाइल शॉप खोलि ना तो मो दुकान जली पाउंस हो जाता आशा ही छाड़ दे भल लोक साहय करवा भगवान केवे छाड़ती से सब बड़े भल लोक साहय कर तुम सब भल लोक साहय कर भगवान तुमको साहय कर ठीक हो भाई भगवान यही मत को साहय करने योग्य रखी था मुझे सब समस्त साहय करी से समस्त करुए आई मोबाइल रु जहाँ पैसा आसुता है वृद्धाश्रम स्कूल हॉस्पिटल खोलुला जेउंथिरे गरीबंकु साहाज्य मध्ये करि पारुथिला एबे अमर निजर साहाज्य करबा गुण जोगु समस्तंकर प्रशंसनीय होई जायथिला आउ समस्ते ताको बहुत सम्मान देउथिले।